हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल में आप सबका स्वागत करते हैं ज्योत्सना लर्निंग पॉइंट में। तो दोस्तों, ऑडियोबी जो एक वेबसाइट है, ये यहाँ पर आप ट्रांसक्रिप्शन से रिलेटेड और रिकॉर्डिंग से रिलेटेड वर्क कर सकते हैं। ट्रांसक्रिप्शन का मतलब होता है दोस्तों ऑडियो को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना। इस वेबसाइट का फायदा आपको ये है कि आप किसी भी लैंग्वेज में वर्क कर सकते हैं। इनका जो पेमेंट मेथड है पेपल, पेनीर भी दोनों ही यहाँ पे यूज होते हैं एंड इंडियंस और कुछ और कंट्रीज के लोगों के लिए यहाँ पर बैंक ट्रांसफर भी होता है। जितने भी इस वेबसाइट से रिलेटेड आपके जनरल क्वेश्चंस थे वो मैं अभी क्लियर करने वाली हूँ। ट्रांसक्रिप्शन से रिलेटेड आपके जो डाउट है वो सारे क्लियर हो जाएंगे। मतलब कि मैं आपको ट्रांसक्रिप्शन के रूल्स एंड रेगुलेशंस बताऊंगी कि आपने जब ट्रांसक्राइब करना है ऑडियो को, चाहे वो सिंगल ऑडियो टेस्ट वाली ऑडियो हो दोस्तों, तो उसके अंदर आपके क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे, क्या होगा, आपने क्या कैसे लिखना होगा, वो सारा प्रोसेस मैं वीडियो में डिटेल में आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ, आपको दिखाने वाली हूँ। तो अब हम बात कर लेते हैं जनरल क्वेश्चंस की। जो लोगों के बहुत सारे डाउट्स थे वो इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कवर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे लिखा है जनरल 1। सबसे पहला क्वेश्चन है हैविंग ट्रबल विल लॉगिन। तो बहुत सारे लोगों को लॉगिन करने में ट्रबल हो रहा था कि नॉर्मली बहुत जल्दी लॉगिन हो जाता है, फिर भी कोई डाउट है आपका। तो इन्होंने बोला है इफ यू आर हैविंग एनी ट्रबल विल ट्राइंग टू लॉगिन प्लीज चेक। नीचे की कुछ पॉइंट दे रखे हैं इन्होंने। इफ यू आर कनेक्टेड टू द इंटरनेट, अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन कनेक्ट है। इफ यू आर एंटर्ड an incorrect password, if you have not verified your email address yet। मतलब ये 3 इश्यूज बताए इन्होंने जो कि लॉगिन में प्रॉब्लम करता है। आगे इन्होंने बोला है, इन्होंने सॉल्यूशन दिया है, मतलब कि जिस ईमेल एड्रेस को आपने रजिस्टर किया है वहां पर आपके पास एक वेरिफिकेशन ईमेल आया होगा, उस बटन पे आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट बोला है मतलब कि अगर आपके पास बहुत सारे ईमेल्स हैं, मतलब आप बहुत सारे जीमेल्स का यूज करते हैं, भी आता हो आपको प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि आप लोगों ने किससे रजिस्टर किया है ईमेल आईडी से, आप भूल जाते हैं कभी कभार, हमसे होती है ये गलती। तो इसीलिए आपको वही ईमेल आईडी डालनी है जो इस वक्त आप यूज कर रहे हैं और उसी ईमेल आईडी में आपने वेरिफिकेशन बटन को चेक करना है। ठीक, मतलब कि आगे इन्होंने बोला है आप जो ब्राउजर यूज कर रहे हैं उसको हिस्ट्री उसकी क्लियर कर लीजिए, उसको क्लीन कर लीजिए क्योंकि कभी कभी वायरस आ जाता है। ठीक है, हिस्ट्री क्लीन कर लीजिए, फिर उसको लॉगिन करने की कोशिश कीजिए, हो जाएगा। नेक्स्ट बोला है हाउ टू डिलीट माई अकाउंट। आपको अकाउंट कैसे डिलीट करना है। इफ यू वॉन्ट टू डिलीट यूर अकाउंट एंड ऑडियो बी फॉलो दिस स्टेप। आपने नीचे के स्टेप फॉलो करने हैं। लॉगिन टू, आपको पहले लॉगिन करना है। क्लिक ऑन पर्सनल इंफॉर्मेशन पे आपने क्लिक करना है। ये जब आप कॉर्नर के टेस्ट वाले पोर्शन पे जाएंगे तो यहाँ लिखा होगा पर्सनल इंफॉर्मेशन, तो उस पे आपको जाना है, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद स्क्रॉल डाउन टू फाइंड, स्क्रॉल डाउन करना है, फिर आपको फाइंड करना है डिलीट अकाउंट। आपको ऐसा इंटरफेस यहाँ पे दिखाई देगा, तो उसके ना नीचे ये देखिए डिलीट अकाउंट, तो आपने यहाँ से डिलीट अकाउंट करना है। डिलीट बटन पे आपको क्लिक करना है। जब डिलीट बटन पे क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको लिखना है, ठीक है, डिलीट लिखने के बाद जिस ईमेल आईडी से आपने लॉगिन किया होगा, अगर आप ये अकाउंट डिलीट कर देंगे, डिलीट लिखने के बाद आपको डिलीट कर देना, और अगर ये डिलीट कर देंगे तो नेक्स्ट आप फिर इस ईमेल आईडी से लॉगिन नहीं कर सकते हैं दोस्तों, ना दोबारा से अकाउंट बना सकते हैं लास्ट 6 मंथ के लिए। मतलब कि 6 महीने के बाद आप इस ईमेल आईडी से दोबारा से अकाउंट बना सकते हैं नया। आगे लिखा है व्हेन विल माय टेस्ट सैंपल बी रिव्यूड। हमारा जो टेस्ट सैंपल होगा उसको कैसे रिव्यू होगा, वो कैसे रिव्यू होगा और कब तक होगा। तो इन्होंने लिखा है जर्नली आवर QA टीम प्रोसेसिंग, इनकी जो QA टीम है प्रोसेसेस द रिव्यू ऑफ टेस्ट सैंपल इज 48 to 72 आवर्स। मतलब कि 2 या 3 दिन में ये रिव्यू कर देते हैं टीम। ये सबको QA टीम पे डिपेंड करता है। ये वीकेंड्स पे कोई काम नहीं करते हैं, ना ये आपको मिलते हैं। द नंबर ऑफ सबमिशन एक्सेट्रा, बहुत सारे नंबर सबमिशन हो जाते। बहुत लोग ये जानना चाहते थे कि मैम हमारा जो टेस्ट है वो रिव्यू अभी तक नहीं हुआ है, हमारे पास रिजल्ट नहीं आया, तो क्या करें। तो दोस्तों ये देखो इसका सॉल्यूशन इन्होंने बता रखा है। अगर आपका इफ यू डू नॉट फाइंड योर सैंपल रिव्यूड फॉर अप टू 7 वर्किंग डेज, अगर 7 वर्किंग डेज के अंदर आपका रिव्यू नहीं आता है तो आपको इस ईमेल एड्रेस पर जाना है, उनको एक मेल करना है अपनी ईमेल आईडी से
अपने नाम के साथ, ठीक है। उनको याद दिलाना है एक तरह से कि हम लोगों ने आपको टेस्ट दे रखा है तो हमारा वो रिव्यू कर दीजिए जल्दी से जल्दी। सो दोस्तों आगे बोला है व्हाट कैन आई डू इफ द वेबसाइट इज नॉट लोडिंग। अगर ये वेबसाइट लोडिंग नहीं होती है तो क्या करना है। तो दोस्तों मैं आपको वैसे बताती हूँ लोडिंग का, तो जो ऑप्शंस मैंने आपको अभी बताए हैं वो ही आपने लोडिंग में भी करने हैं। मैं एक बार खोल के दिखा देती हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। ये देखो, इफ द वेबसाइट डज नॉट लोडिंग, अगर लोडिंग नहीं होती है तो आपने अपना इंटरनेट कनेक्शन चेक करना है। प्लीज क्लिक इफ क्लियरिंग योर ब्राउजर चेक एंड सॉल्व द इशू। अपना ब्राउजर को क्लियर करना है, मतलब हिस्ट्री क्लियर करनी है। प्लीज सी इफ यू कैन यूज अनदर ब्राउजर टू लॉग इन ऑन ट्राई रीस्टार्टिंग योर डिवाइस। मतलब कि आप लोगों ने किसी और ब्राउजर पर ये लॉगिन करने की कोशिश करनी है एंड तब भी नहीं होता है तो आपको अपना जो फ़ोन है उसको रीस्टार्ट करना है एंड फिर लॉगिन करना है। आगे बोला है हाउ टू जनरेट पासवर्ड। तो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसके मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज आई कि मैम हमसे पासवर्ड नहीं डल रहा है। पासवर्ड टाइप रूल, आपको नीचे के रूल्स अपनाने हैं। पहला, 1 अपर केस लेटर, A B C या D कुछ भी हो सकता है अल्फ़ाबेट में, लेकिन अपर केस होना चाहिए। 1 लोअर केस लेटर, एक लोअर केस लेटर होना चाहिए। 1 स्पेशल कैरेक्टर जैसे कि @ या डॉलर का निशान या हैशटैग या परसेंटेज का निशान, कुछ भी डालना है। 1 नंबर आपको यूज़ करना है। कितने हो गए? ये 4 तरीके हो गए। और लास्ट जो है वो है योर पासवर्ड मस्ट कंटेन एटलीस्ट 8 कैरेक्टर, मतलब कि 8 कैरेक्टर्स आपको लोगों को यहाँ पे सबमिट करने हैं। इन्होंने एक एग्जांपल दे रखा है, ये देखिए, testing@1। आगे लिखा है हाउ टू वेरीफाई माई योर ईमेल एड्रेस। आपको ईमेल एड्रेस जो होगा वो कैसे वेरीफाई करना है। तो दोस्तों सिंपल है, आप जब रजिस्टर कर देंगे आपके पास एक इस तरह का ईमेल आएगा, ठीक है। यहाँ लिखो ना आई कन्फर्म, तो आपने इस पे ही क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे रिडायरेक्ट हो जाएंगे ऑडियोबी की जो ओपन होता है ना पेज, जैसे कि मैंने आपको दिखाया था, उस पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। और अगर आप ये कंफर्म नहीं करते हैं और लॉगिन करने के लिए जाते हैं तो दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो ट्रबल इन नोट कनेक्टेड, मतलब कि आप लॉगिन नहीं कर सकते, आपकी ईमेल आईडी कनेक्टेड नहीं हो रही है हो रही है क्योंकि आपने वेरिफिकेशन नहीं किया है। आगे लिखा है हाउ मच टाइम विल आई नीड टू इन्वेस्ट, हमें कितना टाइम यहाँ पे इन्वेस्ट करना होगा। तो ये क्वेरीज बहुत लोगों की भी थी। देयर आर नो दिस टाइम कमिटमेंट हैज लॉन्ग हैज यू, मतलब कि इन्होंने कोई भी टाइम लिमिट नहीं दी है, ना इन्होंने आपसे कोई टाइम मांगा है, कम है। बट आप लोगों को एक चीज याद रखनी है, जब आप लोग रजिस्टर करते हैं उसके बाद 3 टेस्ट ओपन होते हैं यहाँ पर, और 4th टेस्ट जो होता है वो 3 टेस्ट क्लियर करने के बाद आता है, खुलता है। और जो वो तीनों टेस्ट हैं वो ऐसा नहीं है कि आज रजिस्टर किया तो आपको आज ही करने हैं, आप कल भी कर सकते हैं। बट एक चीज़ का याद रखना है, अगर आप फर्स्ट टेस्ट अटेम्प्ट करते हैं उसकी एक टाइम लिमिट मिलेगी आपको 20 मिनट, और सेकंड टेस्ट अटेम्प्ट करते हैं तो उसकी भी टाइम लिमिट मिलेगी। लेकिन ये नहीं है कि अगर आपने फर्स्ट टेस्ट आज स्टार्ट किया है, 20 मिनट में दे दिया एंड वो टेस्ट आपने पास किया, तो सेकंड भी आप आज ही करें, आप कल भी कर सकते हैं। हाउ इवन पेमेंट आर डिस्ट्रीब्यूटिंग ओनली वंस यू कंप्लीट आ प्रोजेक्ट टास्क, मतलब कि आपकी पेमेंट आपको डिस्ट्रीब्यूट तभी होगी जब प्रोजेक्ट या अपना टास्क जो है कंप्लीट कर दें। इफ़ यू कंप्लीट द टास्क अर्ली यू विल बी एबल टू गेट पेड अर्ली, अगर आपने जल्दी से टास्क कंप्लीट कर दिया डेडलाइन से भी पहले तो आपकी पेमेंट आपको मिल जाएगी। आप जितना ज़्यादा यहाँ पे टाइम देंगे उतना ज़्यादा अर्निंग करेंगे। नेक्स्ट लिखा है नेक्स्ट स्टेप आफ्टर रजिस्ट्रेशन। आफ्टर रजिस्ट्रेशन के बाद का स्टेप क्या है? आफ्टर रजिस्ट्रेशन के बाद आप लोगों को देना होता है टेस्ट करेंगे। जॉब अलर्ट्स आपको कैसे मिलेंगे? ये भी क्वेश्चन बहुत लोगों का था कि मैम हमें जॉब्स का कैसे पता चलेगा। तो इन्होंने सिंपली बोला है दोस्तों, मैं आपको वैसे बता देती हूँ, अगर आपने किसी एक ही लैंग्वेज से रजिस्टर किया है, ठीक है, एक ही लैंग्वेज से रजिस्टर किया है और उस लैंग्वेज से रिलेटेड अगर कोई जॉब इन लोगों के पास आती है, ट्रांसक्रिप्शन से रिलेटेड वर्क आप करना चाहते हैं, उससे रिलेटेड जॉब आती है, तो आपकी ईमेल आईडी पे आपको मेल आ जाएगा। और ईमेल आईडी के साथ साथ आप जब अपनी यहाँ के ऑडियोबी की जो अकाउंट होगा वो लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे भी आपको शो हो जाएगा, लेकिन उसी लैंग्वेज वाली जॉब शो होगी। ऐसा नहीं कि सारे लैंग्वेजेस की जॉब शो होगी, आपने जो लैंग्वेज फिल करी होगी उस लैंग्वेजेस की सारी जॉब्स आपके पास आ जाए। और नेक्स्ट है पेमेंट मेथड। पेमेंट मेथड भी बहुत लोगों का था, बहुत लोग जानना चाहते थे कि बैंक डिटेल्स है कि नहीं। तो दोस्तों वो देख लीजिए आप यहाँ पर पेपल यूज़ होता है, जो मैंने आपको बताया था। पेनीर भी यूज़ होता है, लेकिन पेनीर में एक यहाँ पे एक पॉइंट है जो आपको याद रखना है कि अगर आपके ऑडियोबी के वॉलेट में $50 से ज़्यादा पैसे हो गए हैं, मतलब $50 हो गए हैं, तो आप पेनीर अकाउंट में अपने ट्रांसफ़र कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है? बैंक ट्रांसफ़र। मैंने बताया था कि बैंक ट्रांसफ़र भी अवेलेबल है, लेकिन ये भी बताया था मैंने कि कुछ ही कंट्रीज़ में बैंक ट्रांसफ़र है, जैसे कि बैंक ट्रांसफ़र आर and major mobile wallet for local payout in
द यूएस, नेपाल, इंडिया एंड द फिलीपींस, मतलब इन कंट्रीज में बैंक ट्रांसफर होता है। पूरे वर्ल्ड के पेमेंट मेथड ही यहाँ पे ऐड करने की कोशिश। नेक्स्ट लिखा है टेकिंग अ ब्रेक। ब्रेक आपको कैसे लेना है, बहुत लोगों का ये भी क्वेश्चन था। यू कैन वर्क ऑन योर ओन शेड्यूल। आप अगर अपने ओन शेड्यूल में काम करते हैं, इफ़ यू नीड टू टेक अ ब्रेक, अगर आप ब्रेक लेना चाहते हैं, यू विल लीव द टूल ओपन करके लीव दे सकते हैं। यू नॉट स्विच द टास्क स्टेटस इन द सिस्टम। अब सिस्टम में टास्क स्टेटस को स्विच नहीं कर सकते। अवेलेबल जॉब्स जो है इनके पास वो है वॉइस रिकॉर्डिंग की एंड ट्रांसक्रिप्शन की। तो ये 2 जॉब्स यहाँ पे अवेलेबल है। सेगमेंटेशन की जॉब्स अभी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। नेक्स्ट है हाउ टू अप्लाई। आप लोगों को कैसे अप्लाई करना है, किन किन चीजों के लिए अप्लाई करना है, तो मैं ये आपको ऑलरेडी लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पे नहीं बताऊँ। अब नेक्स्ट आता है ट्रांसक्रिप्शन। 20+ स्पीकर केस, मतलब कि अगर 20 से ज्यादा स्पीकर हो जाते हैं तो हमें क्या करना चाहिए। इससे रिलेटेड आप लोगों को दोस्तों याद होगा कि MCQ में भी एक क्वेश्चन आया था इसी चीज से रिलेटेड। हर ऑडियो में 20 यूनिक स्पीकर्स ही होते हैं गाइडलाइन के अकॉर्डिंग। कुछ रियल ऑडियोज होते हैं जिसमें 20 स्पीकर से ज्यादा स्पीकर होते हैं। Stop transcribing once the 21 speaker in headed and mark it has complete। मतलब कि अगर कोई आपको ये इशू होता है, कोई आपको मेल करता है जिसको आप काम कर रहे हैं कि आप लोगों ने ऑडियो बीच में ही क्यों छोड़ दी, मतलब कि 20 स्पीकर्स के बाद क्यों छोड़ दी, तो आपको क्या करना है। Once the 21 speaker is introduced, segmentation is not required. After that point, the task is completed at the point where the 21 speaker is introduced। ऐसे करना है आप लोगों ने। नेक्स्ट लिखा है ट्रांसक्रिप्शन, मल्टीपल चैनल ऑडियो। तो इस पे मैं क्लिक करती हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ गया चैनल। There are 3 चैनल इज आवर सिस्टम। इनके सिस्टम में 3 चैनल है। पहला चैनल 0 जो कि ब्लू कलर्ड वेवलेंथ होगा। दूसरा चैनल 1 रेड कलर वेवलेंथ। नंबर 3 ऑल चैनल वेवलेंथ दैट इंक्लूडेड बोथ ब्लू और रेड, मतलब कि ऑल चैनल जिसमें चैनल नंबर 0 चैनल नंबर 1 दोनों ही होगा। आगे ऑल्सो नोट दैट व्हेन बोथ द चैनल्स आर प्रेजेंट द वेव इज ब्लूइश पिंक अ लिटिल पर्पल इन कलर। अगर इस कलर का होता है तो आपको क्या करना है। टू determine the channel, please press on the multiple channel button and then select all channel always will work। आगे इन्होंने लिखा है ट्रांसक्रिप्शन यूज ऑफ पंचुएशंस। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यूज ऑफ डबल पंचुएशन का यूज कैसे करना है। देखो डबल पंचुएशन का मतलब जैसे हमने किसी से कोई क्वेश्चन किया, इन्होंने बोला है क्वेश्चन किया हाउ आर यू के बाद क्वेश्चन मार्क लगा दिया, उसके बाद हमने कोमा भी लगा दिया, तो वो हो गया डबल पंचुएशन। बट ये नहीं करना है, हमने सिंपली लिखना है हाउ आर यू एंड क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट बोला है यूज ऑफ एंड पंचुएशन का यूज कब करना है, उसका ना यूज टू कोमा का यूज कब करना है, यूज ऑफ क्योटेशंस का यूज कब करना है, इन्होंने ये भी बता रखे है। सिंबल्स भी बता रखे हैं दोस्तों, कौन सा सिंबल कब यूज करना है, कहाँ यूज करना है, वो भी इन्होंने बता रखा है। स्पेसिंग कब छोड़नी है, ऑलमोस्ट सारे पॉइंट्स इन्होंने कवर कर रखे हैं। आगे इन्होंने लिखा है ट्रांसक्रिप्शन यूज ऑफ यूनिट। ट्रांसक्रिप्शन में यूनिट का यूज कब करते हैं। यूनिट डिग्री होता है या सेल्सियस होता है एंड लीटर, इन सब मार्क्स का यूज कब करना है। तो इन्होंने बोला है यूज ऑफ यूनिट डिग्री शुड बी ट्रांसक्राइब्ड विद सिंबल एग्जाम्पल, मतलब कि इस डिग्री के लिए आपको सिंबल का यूज करना है। इट्स 20 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, नॉट इज 20 डिग्री विदाउट आ नंबर शुड बी ट्रांसक्राइब्ड विद वर्ड एग्जाम्पल, ऐसे भी आप लोग लिख सकते हैं। और इन्होंने आगे बता रखा है कि किन किन चीजों का आपने यूज करना है, जैसे किलोमीटर का यूज केजी से करना है, लीटर का यूज में एल करना है, पाउंड का यूज में आई भी लिखना है, ठीक है, ऐसे से लिखना है। आगे लिखा है फिलर वर्ड इन स्पीच, फिलर वर्ड्स आर शॉर्ट मीनिंगलेस वर्ड्स। फिलर वर्ड्स होते हैं तो शॉर्ट होते हैं, और जो मीनिंगलेस वर्ड्स होते हैं फिलर वर्ड्स मिसिंग। Each and every filler words like etc. should be transcribed while doing a task. They should not be skipped. If you does not understand the word, then you can also mark them as from the 1ms rule। ठीक है, अगर आपको समझ नहीं आता है तो आपने इस रूल का अपनाना है यहाँ पर। आगे लिखा है ट्रांसक्रिप्शन
यूज ऑफ करेंसी, करेंसी का यूज कैसे करना। तो दोस्तों सिंपल है, करेंसी के लिए आपको सिंबल का यूज करना है। व्हेन इवन एनी टाइप ऑफ मॉनेटरी वैल्यूज आर इनकाउंटेड, currency symbol should be used for currency amount. Currency symbol should be used when it is form contains that a number reflects on number of amount of currency. Transcription use of number, number का use कैसे करना है, number formed error। तो इन्होंने simply लिखा है transcription all the decimal number has digit like 3.14, 5.16. Transcribe percentage using numbered and the percentage sign। ठीक है, ऐसे करना है, मतलब कि परसेंटेज होगा तो नंबर के साथ परसेंटेज का साइन होगा, जैसे कि 2% मेल लिस्ट ऑफ नंबर एरर, तो ऐसे हो सकता है। रिलीवेंट सेपरेटेड नोट कीप्ड, इन्होंने ट्रांसक्रिप्शन रेफरेंस इन गाइडलाइंस के बारे में लिखा है। आप लोगों को अच्छा यही होगा कि गाइडलाइन को बार बार पढ़े और अच्छे से याद रखें और एक भी पॉइंट आप मिस ना करें। ऑफ, आपने सारे अपडेट्स के लिए अवेयर रहे। नेक्स्ट इन्होंने लिखा है ट्रांसक्रिप्शन एनोटेशंस एंड लेबलिंग। सम ट्रांसक्रिप्शन प्रोजेक्ट वेल रिक्वायर्ड एनोटेशंस, कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे होते हैं जो एनोटेशंस के होते हैं। प्लीज आगे लिखा है असेसिंग ऑफ टेक्स्ट। सो दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा ट्रांसक्रिप्शन के लिए आप लोगों को किन किन चीज़ों का याद रखना है। अब मैं आप लोगों को, मैंने क्योंकि पूरा डिटेल में नहीं बताया है, अभी भी कुछ चीज़ें आप लोगों के मन में अभी भी रही होंगी, तो इसलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि अगर आप लोगों को ये सब चीज़ें खुद से पढ़नी है, ठीक है, कि आप इस पेज पे कैसे पहुंचेंगे। आपको बैक होना है, आपने अपनी ईमेल आईडी को लॉगिन आप लोगों को यहाँ पे आने के बाद नीड हेल्प मिलेगा। नीड हेल्प पे इतने सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, तो आप लोगों को इनमें से किसी पे भी क्लिक करना है। मैं अकाउंट वेरिफिकेशन पे क्लिक करती हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए वही इन्फॉर्मेशन आ गई, मतलब कि आप यहाँ पर अगर ये सारी इन्फॉर्मेशन चेक करना चाहते हैं खुद से, तो दोस्तों ऐसे आपको चेक करनी है। यहाँ पे एक एक आपके क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। और दोस्तों मैं सजेस्ट भी करूँगी, जो लोगों को सिंगल ऑडियो टेस्ट में बहुत मुश्किल आ रही है, ठीक है, वो नहीं कर पा रहे हैं, तो आप लोग दोस्तों अच्छे से यहाँ पे जो ट्रांसक्रिप्शन है, ट्रांसक्रिप्शन के रूल और रेगुलेशंस जो इन्होंने दे रखे हैं, जो मैंने अभी आपको बताए हैं, वो यहाँ से अच्छे से पढ़ लीजिए, सारे डाउट क्लियर हो जाए। दोस्तों इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। अगर जो नए मेरे व्यूअर्स, तो आप लोग ऑडियोबी की मेरी पुरानी वीडियोस देख लीजिए, मीन्स की मेरी प्लेलिस्ट ऑडियोबी की चेक कर लीजिए, जो कि इस वक्त आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक। अगर यहाँ पे कमेंट नहीं करना चाहते तो इंस्टाग्राम पे मुझे ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, भी आप कमेंट कर सकते हैं, मेरे को मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगी। तो बाय बाय दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।